Hello friends, welcome to Yogic and Modern Science. Today I will be talking about a conference in which some scientists and some doctors were talking about the universe and something related to consciousness and the whole cosmos emerging out of this consciousness. And one of the scientists, or actually he is a doctor, his name is Deepak Chopra. And there were four scientists in that conference. One was Deepak Chopra, Rudolf Tanji, Menas Kafatos, and Lothar Schaffer. Okay, these are all scientists. And Deepak Chopra is a well-renowned doctor, come you can say spiritualist. And one of the most important thing which occurred to me and which I found very fascinating, and he was explaining that from a very small space, a cubic centimeter of volume of a space, from this small space many galaxies, multiple galaxies and planets can emerge. And that physicist was explaining that this small space contains so much of energy and mass that many galaxies, multiple galaxies can be created. It is possible. They were not saying we can create it, okay, but they were saying, they were explaining that the multiple galaxies can emerge out of this small space. This small space contains so much of energy and mass. And it struck me and it intrigued me, and I started thinking that these kind of things have been present in our philosophy, spiritualism in India, which is spread among all schools of spirituality, whether it is Vedanta, whether it is Tantra, whether it is Shaivism, Buddhism, Jainism, everywhere these kind of things are present. And we also say that out of nothing the whole cosmos can be created, or is created, not can be created, it is created out of nothing. Now I want to explore today how it is possible, and it is possible, but how can it be explained from the yogic science point of view, that from a very small space multiple galaxies can emerge out of it. How it is possible? And one more thing which struck me and which I found very interesting, and I'm also very excited to hear that nowadays scientists, they started realizing the fact that the whole cosmos, or the space in which everything is present, the space is not a static space. This space is conscious. There is consciousness in this space. And they were using a particular term which is called Chidakash. And Chidakash is the term which is used in Hindu philosophy, in many schools of Hindu philosophy where Chidakash is used. So they were talking about Chidakash, means consciousness. Now I am very happy to hear from their, from the scientist, the contemporary scientist, and they are now talking about consciousness. Because previously scientists, they would not talk about consciousness at all. They used to say consciousness is just the byproduct of this objective world. Now they are saying it is not the byproduct, rather the objective world is the byproduct of consciousness. Now they started saying this, and they started talking about consciousness and the conscious Akash, the conscious space, and from this conscious space everything is possible.
नाउ शर्मा जी, आज हम बात करेंगे कि जो आजकल कंटेम्प्रेरी साइंटिस्ट हैं वो ये मानने लगे हैं कि जो पूरा यूनिवर्स है, जो पूरा अस्तित्व है, पूरा ब्रह्मांड है, ठीक है, वो एक ऑब्जेक्टिव ब्रह्मांड नहीं है, एक ऑब्जेक्ट की तरह नहीं है, इसके अंदर कॉन्शियसनेस जैसी चीज़ भी, चेतन जैसी चीज़ भी है, चेतन है, ठीक है, आकाश सिर्फ कोरा आकाश नहीं है, इस आकाश में चेतन भी है, और इस चेतन तत्व के कारण अब वो चेतन को प्राइमरी चीज़ मानते हैं, बेसिक चीज़ मानते हैं, कि क्योंकि चेतन मौजूद है तो चेतन से ही सारी चीज़ें आ रही हैं, चेतन के कारण सारी चीज़ें आ रही हैं, और इसलिए वो ये कहते हैं कि इतने छोटे से स्पेस से बहुत सारे गैलेक्सियां पैदा हो सकती हैं, ये पूरी संभावना है। और हमारे योगिक साइंस में तो चेतन की प्रधानता पहले से ही है, हम तो ये मानते आ रहे हैं कि जो मूल तत्व है वो चेतन है, और चेतन हर जगह है। जबकि साइंटिस्ट जो थे पहले, ये आपके लगभग 10 साल पहले तक, वो ये नहीं मानते थे कि चेतन जैसी कोई चीज़ भी होती है, वो ये मानते थे कि जो ऑब्जेक्टिव चीज़ें हैं इसका बाय प्रोडक्ट है चेतन, शरीर का प्रोडक्ट है जो आंखें हैं, जो हम इंद्रियां हैं, सारी चीज़ें इसका बाय प्रोडक्ट है। वो ये नहीं मानते थे कि चेतन एक प्राइमरी चीज़ है, बेसिक चीज़ है। अब साइंटिस्ट चेतन के बारे में बात करने लगे हैं, अब उनको ये लगभग लगभग स्पष्ट हो चुका है कि जो चेतन है वो प्राइमरी चीज़ है, वो बेसिक चीज़ है, वो मूल है, इधर मूल की बात करें तो योगिक साइंस के हिसाब से ये कैसे संभव है, वो ऐसे ये कैसे कह रहे हैं कि इतने छोटे से स्पेस से बहुत सारी गैलेक्सियां पैदा होती हैं? हाँ, किया जा सकता है। योगिक विज्ञान में ये चीज़ पहले से ही मैंने स्पष्ट की है कि ये जो चेतन की बात करते हैं साइंटिस्ट की, इस वक्त करने लगे हैं, ठीक है, अभी इनको एक और संदेश देना चाहते हैं कि ये चेतन जिसे कह रहे हैं, जान रहे हैं, या उसको इनकी पकड़ में आ रहा है कि ये चेतन है, मगर इस चेतन को देखने वाला, समझने वाला जो दृष्टा है वो इस चेतन का केंद्रित एनर्जी है, इस चेतन की वो केंद्रित एनर्जी, वो अपने आप से अपने आप को देख रहा है। वहाँ अभी साइंटिस्टों को जाना है, उस जगह पे भी जाना है, और जो वो ये सवाल कर रहे हैं कि इतनी सी जगह पे ये गैलेक्सी तैयार की जा सकती है, तो मैं तो ये उनको संदेश देना चाहूँगा कि इस पूरे कंप्लीट ब्रह्मांड के अंदर जो भी जगह है वो चेतन से रहित नहीं है, और उसमें ऐसा कोई स्पेस नहीं है जहाँ पर चेतन ना हो। तो जब चेतन है, आपने कोई चीज़ छोटी उठाई तो उसमें चेतन है, तो चेतन के प्रकार हमने पहले बताए कि चेतन के अपने अपने प्रकार हैं, किसका घनत्व कम है, किसका घनत्व ज़्यादा है, किस कोई कहाँ है, कोई कहाँ है, और उसके अपना दूसरा नेगेटिव, सकारात्मक और नकारात्मक दो पोजीशन भी हैं उसकी, चेतन की। तो ये जो दोनों पोजीशन चेतन की हैं, तो इनको साइंटिस्ट को समझना होगा, देखना होगा, घनत्व को देखना होगा। चेतन ऐसा नहीं कि जहाँ चेतन आपको चेतता हुआ हरकत दिखाई देती वो चेतन, चेतन सूखा हुआ भी हो सकता है, चेतन एक लकड़ी लोहा भी हो सकता है, चेतन एक ऐसी जटिल चीज हो सकती है कि जो आपको किसी एंगल से पकड़ में नहीं आती, मगर है चेतन, और हो सकता है क्या, वो तो है ही चेतन। हाँ, बिना चेतन तो वो चेतन के बगैर कुछ भी नहीं है, ये बात हमने बहुत पहले बताई है। तो जैसे एक उदाहरण के लिए, हमने एक बीज है, बीज के एक गेहूं का दाना है, वो एक गेहूं का दाना सूख चुका है, उसका पीस के हम आटा बनाने वाले हैं, रोटी बनाने वाले हैं, अगर हम उस सूखे हुए दाने को कहें कि इस दाने में चेतन है जो सूखा हुआ है, सूखे हुए के रूप में है चेतन, और हरे पत्ते के रूप में है, डाल के रूप में है, फूल के रूप में है, ये सब उसमें चेतन है, तो वहाँ पर चेतन मौजूद है, तो उसका कलर भी मौजूद है, उसका बीज भी मौजूद है, हर चीज़ मौजूद है। तो अगर इससे एक बीज से इतना बड़ा पौधा बनाया जा सकता है, तो क्या इतने छोटी सी एक जगह से लेकर के कि एक गैलेक्सी बना, तो ये बहुत बड़ी चीज़ नहीं है कि आपने एक छोटी सी चीज़, क्योंकि किसी चीज़ को बनाने के लिए पहला ब्रह्मांड की पहली स्थिति जो बदलने की है, कि जो कन्वर्ट हो रहा है, तो बदलने के लिए जो सिस्टम है कि यहाँ का आइटम यहाँ कैसे बदलेगा,
दूर का आइटम यहाँ आके कैसे इसमें एडजस्ट होगा, पास का आइटम इसके कैसे इसमें आकर के बदलेगा, ये चीज़ जो पहला सिद्धांत है बदलना, तो बदल करके अगर छोटी सी चीज़ को आपने कोई गैलेक्सी में बनाया जा सकता है, ये इच्छा जाहिर की है, तो ये तो क्या है, गैलेक्सी तो गैलेक्सी रही, बहुत बड़ा एक बड़े बड़े ब्लैक होल बनाए जा सकते उस चीज़ से। तो जो कहना चाह रहे हैं कि छोटी सी बिंदु पर केंद्रित होएगा उसमें भी चेतन है, मगर जो चेतन की परमात्मा का जो दायरा चल रहा है वो भी चेतन है, और जो बिंदु है केंद्रित हुआ है वो भी चेतन है, जो अंडाकार प्राकृतिक स्थिति जिसको बता रहे वो भी चेतन है, उसमें भी उसके अंदर भी चेतन है, बाहर भी चेतन है, और जो जिसकी हम जीवात्मा बात करते हैं वहाँ पर भी चेतन है, क्योंकि वहाँ पर चेतन अपनी स्थिति में है, सबकी स्थिति भिन्न भिन्न है। अगर ये तीन प्रिंसिपल में, तीन सिद्धांतों में यहाँ चेतन भिन्न भिन्न तरीके के है, अगर तीन प्रकार अलग अलग, तो चेतन की प्रक्रियाएं अगर इनको मल्टीप्लाई करके, जैसे हमने पहले ही अपने एक एपिसोड में कहा कि आपके कागज कलम और दिमाग की कम पड़ जाएगा, इतना ही इतने प्रकार के इस ब्रह्मांड के अंदर चेतन है। तो जो चेतन की स्थिति इतने प्रकार की है, तो उसमें अभी आपने जो क्रिएट करके एक गैलेक्सी बना ली, तो ये बहुत बड़ी नहीं, बहुत कुछ बनाया जा सकता है इस तरीके के, इसमें चेतन की प्रक्रिया है, मौजूद है इस ब्रह्मांड के अंदर। तो अगर ये ब्रह्मांड के अंदर का चेतन की बात करें, अगर ये छोटी सी स्थिति आप ब्रह्मांड के अंदर वाली, ब्रह्मांड के बाहर रिक्त में नहीं आप उसे कोई चीज़ डेवलप कर सकते, क्योंकि जिन चीज़ों से डेवलप होकर के उसे बनना है वो रिक्त में वहाँ अवेलेबल मौजूद नहीं है, इसलिए आप वहाँ नहीं बना सकते। ब्रह्मांड के अंदर साइंटिस्ट बनाओ, कोई बनाओ, बना सकते हो, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अच्छा, एक चीज़ और है सर, मैंने कि जो भी रचना होती है, चाहे गैलेक्सी की हो या किसी की, और किसी की भी हो, तो रचना में जो मूल तत्व है वो है जीवात्मा। हाँ, जीवात्मा ही रचना करता है। हाँ, वो ठीक है ना, जीवात्मा है पहला, पहली हाँ, तो पहला सिद्धांत जीवात्मा का है, हर चीज जीवात्मा करेगा, ठीक है। और जीवात्मा जो है, जिस अंडे में जीवात्मा होता है वो उसका अंग है, वो अंग का अंग है, अंग है, तो अंग है, एक अंग। हाँ, तो उसके अंदर आपने ये कहा था कि आधे में लिक्विड है, लिक्विड है, और आधे में रिक्त है, आधे में रिक्त, ठीक है ना। तो ये तो जीवात्मा कोई सा भी रूप ले सकती है ना, और जीवात्मा कितने भी स्पेस में केंद्रित हो सकती है। हाँ जी, तो खुद तो इतने सूक्ष्म है, बहुत ज्यादा सूक्ष्म है जीवात्मा, अपने में जीवात्मा बहुत सूक्ष्म, अति सूक्ष्म है, उसको किसी भी यंत्र से नहीं देखा जा सकता है, उसको अगर देखने में, समझने में आएगी तो वो एक दृष्टा के रूप होकर, जीव आत्मा ही अपने आप को, अपनी आपको अपने से देखती है, तो जो अपने से देखती है उसके लिए एक दृष्टा चाहिए। तो मैं वही कह रहा था कि यदि साइंटिस्ट कह रहे हैं कि इतने से छोटे से भाग में, ये तो बहुत बड़ा भाग है, बहुत बड़ा भाग, ये तो बहुत बड़ा भाग है, ठीक है। और जिस जीवात्मा की हम बात कर रहे हैं, जो कि मेजरमेंट में नहीं आएगा, नहीं आती, नहीं आती, कभी किसी मेजरमेंट में आएगा ही, देखने में भी नहीं, देखने में भी नहीं आएगा, नहीं, ठीक है ना। तो वो यदि कहीं पे केंद्रित हुआ है, बिंदु पे केंद्रित हो जाए, तो उससे गैलेक्सी का कुछ भी बनाया जा सकता है, उसे बनाया जा सकता है। तो योगिक साइंस के दृष्टि से जो बनने की प्रक्रिया है वो उसमें जीवात्मा है, मूल में जीवात्मा, बनने की प्रक्रिया में, बनने की मूल में जीवात्मा है, और उसके लिए मटेरियल मौजूद है, अंडे में मटेरियल मौजूद है, उसके मटेरियल मौजूद है, और केंद्रित होने की स्थिति है, बस केंद्रित। हाँ, ये तो वो जीवात्मा केंद्रित हो जाए, ठीक है, और उस केंद्र से, ये तो बहुत बड़ी चीज है, उस केंद्र से, ठीक है, जब पूरा ब्रह्मांड ही बना है, ठीक है, ब्रह्मांड सारी चीजें बनी है, बिल्कुल, तो हम योगी दृष्टि से ये चीज समझ सकते हैं बहुत आसानी से, राइट। सो बेसिकली ऑलवेज वी टॉक अबाउट थ्री प्रिंसिपल्स, ओके, वन इज द एनर्जी ऑफ कॉन्शियसनेस, द प्रकृति, द आत्मा, एंड द जीवात्मास, मल्टीपल जीवात्मास, राइट। नाउ जीवात्मास कैन नॉट बी मेजर्ड बाय द इंस्ट्रूमेंट्स, ओके, व्हिच साइंटिस्ट यूज और वी यूज, right, they are so tiny, so small, and they are so small, why they are so small, I mean, to say that they are small is a big thing for them, right, because they are beyond space and time, they are beyond space and time, right, they are so tiny. So if that jivatma
somehow gets centered, okay, and from that center it can create anything, okay, multiple galaxies, planets, whatever is the situation, okay, anything can be created out of it, right? So I am very happy that the scientists, they have recognized the fact that there is consciousness, and we have been saying this from millennia, from time immemorial, that the basic constituent of the cosmos is the consciousness, right? And from this consciousness, because Jivatma is also conscious, okay, in Jivatma there is Prakriti, there is Paramatma, everything, because Jivatma is the fundamental unit. So once it gets centered, okay, anything can be created. We are saying anything of any size. They are saying multiple galaxies, okay, but more than that can be created, okay, from one Jivatma. Okay, so this is the viewpoint of yogic science about this. And we will also be talking about what the contemporary scientists talk in terms of consciousness, like Deepak Chopra, and I will take up whatever they converse with each other about consciousness, about the cosmos, and we will explore the same thing from yogic science point of view. Thank you very much.